तो आपका फर्स्ट ब्लॉग में स्वागत है। और अभी देखिए ये कालू लाल गाड़ी के पास खड़ा है, गाड़ी को सही कर रहे हैं दोनों बाप बेटे। देखिए न्यू माई फर्स्ट ब्लॉग। गाड़ी की रिपेयरिंग चल रही है। गाड़ी का स्प्लेंडर का काम हो रहा है राजस्थान में। देखिए गुड़िया खेल रही है हमारी। दोस्तों बहुत गरीब परिवार से हैं हम, हमें से ज़्यादा भाई लोग सपोर्ट करें, हमारी समस्या दूर हो चुके ताकि हमें। देखिए गुड़िया क्या लाभ दे रहा है, गुड़िया को भामाशाह नहीं मिल रहा है। हेलो। देखिए तो जल्दी से जल्दी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे जो क्या भूखा है। घर परिवार सही से चल सके। ये हमारा मकान है दोस्तों। देखिए बिना आपको कुछ भी सामान नहीं है। देखिए ये एक गधेले के अलावा कुछ भी नहीं है। तो सभी भाई सपोर्ट कर। और काड़ू कैसा है? देखिए सब हंसी खुशी में मस्त है। घर में तो हमारे कुछ भी नहीं है लेकिन मस्त है। तो दोस्तों आप अपनी माँ से प्यार करते हो, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और मिलते हैं आपके लिए। जय हिंद जय भारत।